अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल रोशनीज़ किचन। आज हम फिर से भिंडी बनाएंगे, लेकिन ये भिंडी हम माइक्रोवेव में बनाएंगे। तो ये हमने 250 ग्राम भिंडी ली है और ये छोटा प्याज हमने लिया है, उसे इस तरह से काट लिया है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो माइक्रोवेव सेफ बाउल ले लेंगे। इसमें हम 2 बड़े चम्मच तेल के डाल देंगे और इसे 1 मिनट के लिए हम माइक्रोवेव में गर्म होने रखेंगे। हाई पावर पे हम 1 मिनट के लिए इसको तेल को गर्म करेंगे। 1 मिनट बाद हमने इसको निकाल लिया, तेल गर्म हो चुका है। तो इसमें हम ½ टी स्पून ज़ीरा डाल देंगे और ये प्याज हमने काटी थी इसको भी इसमें ही डाल देंगे। और ये 1 पिंच हमने हींग ली है, इसको भी डाल देंगे इसमें। इसको मिक्स करेंगे। दोबारा से इसको 1 मिनट के लिए फिर माइक्रोवेव में रखेंगे। 1 मिनट हो चुका है इसको, तो हमने बाहर निकाल लिया है। अब हम इसमें अपनी भिंडी मिलाएंगे। मसाले अपने मिला देते हैं। ½ टी स्पून हमने लाल मिर्च डाल दिया इसमें। इसमें हमने 2 हरी मिर्च भी भिंडी के साथ ही काट ली थी। ½ टी स्पून ये धनिया पाउडर, ½ टी स्पून से कम हल्दी, और ½ टी स्पून ही हमने इसमें नमक डाल दिया। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसमें गरम मसाला। अगर आप अमचूर पाउडर डालना चाहते हैं तो इसमें अमचूर पाउडर डाल लें, नहीं तो आप नींबू भी डाल सकते हैं। मैं इसमें अमचूर पाउडर डाल रही हूँ ½ टी स्पून। तो इन मसालों को हम मिक्स कर लेते हैं। इसको अब हम 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे और अभी हम इसको ढक के रखेंगे माइक्रोवेव में। 2 मिनट के लिए माइक्रोवेव हमने करने से रख दिया है। 2 मिनट के बाद निकाल के देखेंगे। 2 मिनट हो चुके हैं, हमने इसे निकाल लिया माइक्रोवेव में से। इसमें चम्मच चला देंगे हम। ये देखिए इसने भिंडी ने कैसा हल्का हल्का सा पानी सा छोड़ दिया है। तो इसको फिर हम दोबारा से 2 या 3 मिनट के लिए फिर माइक्रोवेव करेंगे। बहुत ध्यान से निकालें, ये बहुत गर्म है। तो इसको मैं फिर चम्मच चला देते हैं। कितने अच्छे से ये पक रही है। तो अब इसमें आप चाहे तो नींबू निचोड़ दें। और अब इसको हम 2 मिनट के लिए फिर से माइक्रोवेव में रखेंगे, लेकिन बिना ढक्कन लगाए हम इसको रखेंगे। हमारी भिंडी तैयार हो चुकी है। ये देखिए कितने अच्छे से पक गई है और बहुत जल्दी माइक्रोवेव में बन जाती है। ये देखिए गल गई है बिल्कुल। तो आप भी इसी तरीके से बनाएं, ये बहुत जल्दी बन जाएगी। अगर आपको लगे कि अभी हमारी भिंडी पकी नहीं है, तो आप इसको 2 मिनट के लिए फिर हाई पावर पर माइक्रोवेव में दोबारा पकने के लिए रख दें। तो आपकी भिंडी बिल्कुल तैयार मिलेगी आपको। तो आप बिल्कुल इसी तरीके से बनाएं। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। थैंक यू।